અને સમાજે સપોર્ટ પણ આપ્યો અને કાર્યક્રમ થઈ ગયો. ગ્યાપ થોડીક તકલીફ હતી કે અમે આહુડા પાડ્યા અને આ વર્ષે જો સમાજ આવે છે સમાજ રાહ જોઈને બેઠો છે. બીજો ખાસ કરીને કહું સમાજ ખરેખર ખૂબ સમજી ગયો છે એટલે હવે કોઈ કહેવાની જરૂર મને નથી લાગતી. ખૂબ સમજી ગયો છે આપણો સમાજ. એક તો સોશિયલ મીડિયાના માધ્યમથી સોશિયલ મીડિયાનો ખૂબ આભાર માની અને સમાજને ખૂબ આભાર માની કે લાઈવના માધ્યમથી મારી સમાજ એટલે ઘરે નજીક નજીક માં ઝઘડ દેતા તો સોરે સીડા છે એટલે એનો આભાર માનું છું ખૂબ આભાર માનું છું કે લાઈવ એ ખરેખર સમાજની નાની મોટી વાતો છે ગામમાં ધમધમાળમાં મસાઈ દે છે એક સોશિયલ મીડિયા છે એટલે સમાજ ખૂબ સમજેલો છે પણ સાથે સાથે હવે જે મારા વાત કરવી છે ને આ વાત કરી અને વાણી છે ને મારી પૂરી કરી દેવાનું છું પછી

कि जिन्होंने कुछ दिन, दिन पहले कुछ दिन, दिन पहले भारत के भारत के प्रथम सुप्रीम कोर्ट के जज पर जूता फेंका भारत के सर्वोच्च न्यायाधीश पर जूता फेंका एक बात ये समझ लो मैं उन लोगों का आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि उसने भारत के सर्वोच्च न्याय न्यायधीश है उन पर जूता फेंका क्यों फेंका इसलिए कहेगा कि वो दलित है अगर उनकी औकात कुछ नहीं है वो वो बोलता है आप कितने भी पढ़ लो लेकिन तुम्हारी औकात हमारे जूतों के बराबर है एक 71 71 साल का बुड्ढा अगर ये जूता फेंक सकता है और वो भी पढ़े लिखे व्यक्ति के पर भारत के सर्वश्रेष्ठ न्याय पर सीबीआई पर तो हमारी हैसियत क्या है वो समझ लेना आप मैं उनका विरोध नहीं करना चाहता हूँ क्यों उनका आभार मानना चाहिए कि उसने हमारी औकात दिखा दी कि आप पढ़ लिख के उन लोगों की जो मानसिकता है जो मनोवादी मानसिकता है वो बदलने वाली नहीं है और दूसरा आभार मैं उनका व्यक्त करना चाहता हूँ जो मध्य प्रदेश में से एक बंदा उसी समय में बार बार गया। बार बार बाबा साहब का अस्तित्व खत्म करने की बात कर रहा है बार बार अब ये समझ लो, लो उनके बूढ़े लोग लो हैं, उन लोगों को लो उसने मैदान में उतार दिया लेकिन हमारे बुजुर्ग हमारे युवा आज सोशल मीडिया में कैसे क्या कर रहे हैं उनके, उनके बुजुर्ग और डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का अस्तित्व मिटाने की बात कर रहे हैं। आज विश्व के पचास से ज्यादा देश में बाबा साहब को सर्वोपरि मानते बाबा साहब को मानते हैं लेकिन यहाँ सुन लो भारत में मनोवादी ताकत है बाबा साहब का अस्तित्व खत्म करना चाहते और क्या बोलते मालूम है ये, ये आंबेडकर का नाम है ना उनको अस्तित्व तो खत्म कर दे ये नीले कबूतर है ना वो अपने आप फैल हो जाएगा हम लोगों को नीला कबूतर बोल रहे हैं तो हमारे युवाओं को अब समझना चाहिए कि हमें सोशल मीडिया का गलत उपयोग नहीं करना चाहिए और साथ ही साथ साथ ही साथ आज हम लोगों को जो हमारी खामियां है हमारी जो खामियां है उनको दूर, दूर करके हमारे समाज पर हो रहे अत्याचार का मुख्य कारण क्या है और उनका निवारण क्या है उसी तरफ हमें ध्यान देना चाहिए इसी बात के साथ मैं अपनी बात को यहाँ खत्म करता हूँ हवे मुख्य खासकर इन प्रिय युवाओं ने बच्चे अपना वचे